हेलो गाइस, हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करना ना भूलिएगा और ज़रूर एंड तक देखिएगा और कमेंट करना ना भूलिएगा। और आगे हम वीडियो बनाने जा रहे हैं। ये है रॉक एक्स का जीप हाई कार। अब हम आपको इसके कलर बताने जा रहे हैं। ये है ग्रीन कलर और ये है ऑरेंज कलर। हमारे पास जौन सा अवेलेबल कलर है वो है ग्रीन। अब हम इसे खोलने जा रहे हैं। दोस्तों ये इसके डिफरेंट फीचर्स बताएंगे। रेडियो कंट्रोल है, आरसी है, ये फॉरवर्ड है, 4 व्हील ड्राइव्स है, ठीक है। इसमें ये डिफरेंट किस्म के सस्पेंशंस भी दी गए उन्होंने जो इसकी स्ट्रेंथ को स्ट्रॉन्ग करते हैं और ये रॉक्स के ऊपर और डिफरेंट टाइप्स के ऊपर ये रन कर सकता है। और ये इसका जो है रॉक क्रॉलर नाम है इसका। ये इसमें वैक्यूम टायर्स दिए गए हैं जो इससे सस्पेंशन के लिए काम आते हैं और ये इसका रिमोट बताया गया है। हम इसे अनबॉक्स करने जा रहे हैं और देखते हैं कि गाड़ी में कैसे कैसे स्पेसिफिकेशंस है और कैसा रिमोट है और चीज़ें। दोस्तों ये देखेंगे ये इसका रिमोट है। रिमोट गन टाइप रिमोट है और ये इसमें स्पीड के लिए यूज़ किया गया है। और ये जो हमारे पास है ये टर्न राइट और लेफ़्ट के लिए यूज़ किया गया है। दोस्तों इसमें बैटरीज वगैरह भी हम इंसर्ट कर सकते हैं। बैटरीज के लिए हमें डिफरेंट ये जगह दी गई है, इसमें भी हम बैटरी डालेंगे और फिर इसे हम चला कर देखेंगे। दोस्तों ये जैसा कि आपको बताया था कि इसमें ग्रीन कलर अवेलेबल है हमारे पास, तो ये ग्रीन कलर में दिया गया है। ये भी गाड़ी है। चुप करके बैठ। दोस्तों ये देखोगे इसका ये ऊपर वाला हिस्सा पोर्शन दिया गया है, ये ग्रीन में दिया गया है। ये इसके ऊपर उन्होंने जाली वगैरह लगाई है ताकि इससे सपोर्ट मिल सके। दोस्तों ये इसका फ्रंट बम्पर है और ये इसका जो है बैक साइड शो की गई है, ठीक है। दोस्तों ये देखोगे इसके जो ये सस्पेंशन दिए गए हैं, ये देखें आप, जैसे सस्पेंशन किसी भी ऊंचाई के ऊपर ईजिली इसे मूव करवा सकते हैं। दोस्तों इसके आगे वाला हिस्सा देखिए, बहुत ही पायदार और बहुत अच्छा बनाया गया है। देखो ये इसमें इसका इंजन दिया गया है और ये इसके टायर्स हैं जो स्मूथ टायर्स हैं, बड़े सॉफ्ट टायर्स हैं ताकि ये इसे डैमेज ना कर सके। और दोस्तों ये इसका मैं फ्यूल टैंक दिया गया है, ठीक है। और इस पर बता रहे हैं कि रेस एक्स कार है ये। और इसका आपको बैक भी हम शो करवा देते हैं, ठीक है। इसमें हम बैटरीज वगैरह डाल सकते हैं और इसे हम ऑन करके भी देखते हैं। चलिए आइए दोस्तों इसमें हम बैटरीज इंसर्ट करते हैं और फिर चेक करते हैं। रोक दे यार एक मिनट।
दोस्तों ये हमने ट्रैक बनाया है गाड़ी के लिए, काफ़ी ऊंचा ट्रैक है, आप देख सकते हैं। चल